वीडियो में साउंड इफेक्ट कितनी जान डाल देती है ये देख लो तुम। एक मजेदार वेबसाइट मिली है जहां तुम्हें ढेरों सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। इन पे क्लिक करके इन्हें सुन सकते हो और यहाँ पे तुम्हें मीम साउंड भी मिल जाएंगे। इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए इनका जो नाम दिया गया है उस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। नीचे डाउनलोड MP3 का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करोगे तो ये साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। तो इस वेबसाइट का नाम ये रहा, स्क्रीन पर जाओ और जाकर डाउनलोड करो और इस तरह के वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।